अस्सलाम वालेकुम 9th स्टैंडर्ड द ओनली वन टॉपिक इज़ रिमेनिंग दैट इज़ अ मोल कंसेप्ट फ्रॉम द लेसन मेजरमेंट ऑफ मैटर एंड आई विल कंक्लूड दैट टॉपिक एंड यू हैव टू डू द योर एक्सरसाइज इन योर टेक्स्ट नोटबुक एंड इन आवर डाउट सेशन यू शुड क्लियरिफाई योर ऑल द डाउट्स सो द कंसेप्ट ऑफ मोल इज़ दैट बेसिकली वेरियस सब्सटेंसेस आर टेकिंग पार्ट इन द chemical reaction and chemical combination and these various substances that are taking part in the chemical reaction so that substances usually they are having a somewhat quantity of their that is taking a part so however the in chemical reaction we can't measure the particular number of atoms present in it that So the concept of mole is came out. What is that mole? Basically a mole is the quantity of a substance whose mass in gram is equal to the magnitude of molecular mass of the substance in daltons. So what is mole? Basically it's the mass of substance in gram. Mass of that substance in gram okay that equals to the magnitude of the substance molecular mass of the substance in dalton molecular mass of the substance in dalton is called as mole so basically molecular mass of oxygen is 32 So 32 grams of oxygen is equals to 1 mole, okay? 32 grams of oxygen is equals to 1 mole, okay? Let me clear once more, okay? See, molecular mass of oxygen is 32 gram, okay? How this 32 gram is came from for the oxygen? Usually oxygen is occurred in the nature into O2 form okay and oxygen is having a atomic mass what is that atomic mass 16 so two atoms of oxygen combined together they form 16 plus 16 32 so what it becomes 32 grams become the molecular mass of the oxygen This 32 grams of oxygen is equals to 1 mole. Okay? Same is the thing. Let me take some different color. Same is the thing. What is that thing? Molecular mass of water. Water that is H2O. Molecular mass of water is oxygen is 16. Water H2 is two atoms that's why 2 is equals to 18 so 18 is the molecular mass of H2O so 18 gram is equals to 1 mole of water so 1 mole of water means how many grams it is 18 grams 1 mole of oxygen is equals to what 32 grams different substance is having a different grams of weight is equals to 1 mole okay if we want to find 1 mole of a compound so here is the definition 1 mole of a compound is a mass of that substance equals in magnitude 1 mole of a compound is a mass of that substance in grams equal in magnitude to its molecular mass so this is if you want to find out the number of moles present okay number of moles present then we have to use this formula okay Number of moles of a substance is equals to N is equals to mass of substance in gram and mass of molecular mass of that substance. Okay.
इसको हम ऐसा समझते हैं कि हम मोल को एक चीज़ समझते हैं, ठीक है। मोल एक, फॉर एग्जांपल, एक सैक है, ठीक है, एक सैक है जिसको हम कहते हैं मोल, ठीक है, या एक गिलास है, एक गिलास है जिसको हम कहते हैं मोल, ठीक है। अब ये जो गिलास है इसके अंदर हमको डालना है कुछ चॉकलेट्स, ठीक है। एक चॉकलेट का अंदर शक्कर भी है और कुछ और भी चीज़ें हैं, ठीक है, वो हो गया उसका मॉलिक्यूलर मास, ठीक है। एक ये हो गया हमारा गिलास मोल, ठीक है, उसके अंदर हमारे को डालने हैं चॉकलेट्स। चॉकलेट्स का, एक चॉकलेट का वज़न है, एक चॉकलेट का वज़न है 10 ग्राम, ठीक है, एक चॉकलेट का वज़न है 10 ग्राम। और मैंने आपको बोला कि 100 ग्राम चॉकलेट, मैंने क्या कहा आपको, 100 ग्राम चॉकलेट, और 100 ग्राम चॉकलेट को हमने ये मोल वाले गिलास में डाले, ठीक है, तो वो कितने मोल हुआ, कितने गिलास भर के हुआ, एक गिलास भर के हुए 100 ग्राम चॉकलेट, 2 गिलास भर के हुए, 3 गिलास भर के हुए, 4 गिलास भर के हुए, इस कुछ हमको फाइंड आउट करना है। तो एक चॉकलेट का वेट हो गया 10 ग्राम, एक चॉकलेट का वेट हो गया 10 ग्राम, मैंने आपको बोला 100 ग्राम चॉकलेट, तो अब क्यों आपको क्या करना पड़ेगा, ये गिलास तो है मोल, तो मोल को हमने यानी गिलास को लिख लिए एन, ठीक है, मास ऑफ द सब्सटेंस इन ग्राम्स, जितने मास हमने बोले, कितने ग्राम बोला मैंने, 100 ग्राम, तो ये 100 आ गया। उसके बाद मैंने एक चॉकलेट का वेट कितना है 10 ग्राम्स, तो ये 10 इससे कट गया, ठीक है, तो नंबर ऑफ मोल्स कितने हो गए, एन इज इक्वल्स टू 10, एन इज इक्वल्स टू क्या हो गया 10, मतलब ये हुआ कि हमको कितने गिलास लगेंगे ये 100 ग्राम भरने के बाद से, हमको लगेंगे टोटल 10 गिलास, 10 गिलास के अंदर 100 ग्राम चॉकलेट आएंगे, समझ में आया, इसको बोलते कंसेप्ट ऑफ मोल्स। नंबर ऑफ मोल्स फाइंड आउट करने के वास्ते हमारे क्या करना पड़ेगा, एन इज इक्वल्स टू मास ऑफ जो सब्सटेंस दिया हुआ है उसको ग्राम्स में लेना पड़ेगा और उसका मॉलिक्यूलर मास लेना पड़ेगा। हम आगे कुछ और एग्जांपल्स देखते हैं, ठीक है। अच्छा, यहाँ पर एक एग्जांपल है, ये एक कंसेप्ट है जिसको बोलते हैं अवोगैड्रोस नंबर, क्या कहते हैं इसको, अवोगैड्रोस नंबर। एक मोल के अंदर, एक गिलास के अंदर कितने मॉलिक्यूल्स बैठेंगे शक्कर के, इसके उसके, ठीक है, वो हमेशा कांस्टेंट रहेगा क्योंकि गिलास का साइज़ हमेशा सेम है, ठीक है। तो वैसी एक मोल के अंदर सब्सटेंस कितने बैठेंगे, तो एक साइंटिस्ट है जिनका नाम था अवोगैड्रो, तो उन्होंने ढूंढ के निकाले कि कितने एटम्स बैठेंगे एक मोल के अंदर, तो उनको पता चला एक ये वो 6.022 इंटू 10^23 आइटम्स या मॉलिक्यूल्स बैठेंगे एक मोल के अंदर। सो मोल ऑफ द सब्सटेंस इज, एक मोल के अंदर कितने आइटम्स बैठेंगे, 6.022 इंटू 10^23, ठीक है। जैसे हम बोलते एक डजन के अंदर कितने बनानाज रहते हैं, तो हम बोलते 12। एक सेंचुरी क्या रहती, 100, ठीक है, सेंचुरी मतलब 100 ऐसी, मतलब एक मोल मतलब कितने, एक मोल मतलब 6.022 इंटू 10^23। अब एक मोल ऑफ वाटर बोले तो उसके अंदर वाटर के इतने मॉलिक्यूल्स आ गए, एक वन मोल ऑफ शुगर बोले तो शुगर के इतने मॉलिक्यूल आ गए, वन मोल ऑफ ऑक्सीजन बोले तो उसके अंदर ऑक्सीजन के 6.022 इंटू 10^23 मॉलिक्यूल्स आ गए ऑक्सीजन के, ठीक है। तो वन हियर द वन मोल ऑफ वाटर इज, हमने पहले देखे थे कि वन मोल इज इक्वल्स टू 18 ग्राम, वन मोल मतलब 18 ग्राम ऑफ वाटर, तो 18 ग्राम ऑफ वाटर के अंदर इतने मॉलिक्यूल्स रहते। अब यहाँ पे क्वेश्चन है, हाउ मेनी मॉलिक्यूल्स इन 66 ग्राम ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड के ये क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। कार्बन डाइऑक्साइड आपको मैंने बोल दिया, जैसा मैंने बोला था 100 ग्राम चॉकलेट, तो
तो यहाँ पे कितनी दे दिया, 66 ग्राम ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड। मगर एक कार्बन डाइऑक्साइड का वेट कितना है, 44 है, ठीक है, 44 है एक कार्बन डाइऑक्साइड। जैसा मैंने बोला था एक चॉकलेट का वेट है 10 ग्राम, और मैंने बोला था 100 ग्राम चॉकलेट आपको लेना है और उसको गिलास में एडजस्ट करना है। सेम वे एक मोल के अंदर नंबर ऑफ मोल निकालने के वास्ते हम इसने बोले हुआ है कितने मॉलिक्यूल्स रहेंगे, कितने मॉलिक्यूल रहेंगे 66 ग्राम ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड के अंदर। तो अच्छी बात है, हम कैलकुलेट करेंगे 66 ग्राम्स के अंदर जबकि उसका वेट है 44, तो ये फार्मूला जो हमारा है नंबर ऑफ मोल्स इन अ गिवन CO2 एन इज इक्वल्स टू मॉलिकुलर मास ऑफ CO2 इन ग्राम्स डिवाइडेड बाय मॉलिकुलर मास ऑफ CO2। ये तो 66 ग्राम, जैसा हमने 100/10 कर रहे थे, वहाँ पर 10 ग्राम का एक चॉकलेट, 100 ग्राम चॉकलेट लेने के हैं तो कितने लगेंगे मोल, तो हमारा आंसर आया था 10 मोल। सेम वे 66 यहाँ पर आ गया, 66 डिवाइडेड बाय 44, तो इसको हम डिवाइड करेंगे, ये 44 ones are 44 40 सॉरी फॉर द डिस्टर्बेंसेस। नाउ वी विल टेकिंग दैट एग्जांपल वन सेकेंड। इसमें क्या पूछ रहे वो कि 66 ग्राम ऑफ ऑक्सीजन कार्बन डाइऑक्साइड के अंदर, 66 ग्राम्स ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड के अंदर कितने मॉलिक्यूल्स है, ठीक है। जैसा मैंने बोला कि एक डजन में 12 बनानास होते हैं, 1 dozen = 12 बनानास, ओके। तो मैंने बोला 2 dozen में कितने बनानास, और इसको मैंने उल्टा करके बोला 36 बनानास इज इक्वल्स टू हाउ मेनी डोजन्स, ठीक है। तो आप बोलेंगे 3 dozen, 3 dozens। तो सेम वे 66 ग्राम्स मीन्स हाउ मेनी मोल्स, 66 ग्राम्स मतलब कितने मोल, ऐसा पूछ रहे हो ना। तो कितने मोल से उनको पता चलेगा, एक मोल में इतने एटम्स रहते, ठीक है। तो 66 कितने ग्राम के अंदर कितने एटम्स है, ये पूछना चाह रहे, ये क्वेश्चन है। तो हमको मालूम है 66 कार्बन डाइऑक्साइड का एटॉमिक वेट है, मॉलिकुलर मास है, डेट इज़ 44। नंबर ऑफ मोल्स इज इक्वल्स टू एन, डेट इज़ यहाँ पे मास दिया हुआ है, मास ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड 66 ग्राम पूछे ना उन्होंने, उसको डिवाइड करने का है उसके मॉलिकुलर मास से। तो 44 ones are 44, तो इसमें 44 गए, पॉइंट लगाए, तो 44 5 जो आंसर आ जाएगा, तो 1.5 mole हो जाएगा इसका आंसर, 1.5 mole आंसर आ गया। हमको पता है एक मोल के अंदर कितने मॉलिक्यूल्स रहते हैं, 6.022 × 10^23। तो 1.5 × 6.022 × 10^23 से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा 9.033 × 10^23 मॉलिक्यूल्स प्रेजेंट रहेंगे 66 ग्राम्स ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है। जैसा यहाँ पर दिए हुआ, देखो 1 dozen = 12 बनानास, 144 नोटबुक्स मीन्स 1 gross ऑफ नोटबुक, ठीक है। सेम वे 1 mole ऑफ कॉमन सॉल्ट, अगर 1 mole लेते हैं हम सॉल्ट का, नमक का, तो उसमें इतने मॉलिक्यूल्स रहेंगे। इसके आगे का कंसेप्ट मैंने एक्सप्लेन कर दिया हूँ, और यही चीज़ को अगर मैं आपको और एक एग्जांपल से समझाने की कोशिश करता हूँ, ठीक है। दिस इज़ अ लास्ट वन एग्जांपल। देखो हाउ मेनी मॉलिक्यूल्स आर प्रेजेंट इन 32, ये मेरा एग्जांपल है, 32 ग्राम ऑफ ऑक्सीजन। चलो 32 ग्राम ऑफ ऑक्सीजन के अंदर कितने मॉलिक्यूल्स प्रेजेंट है, तो हमको क्या करना पड़ेगा, ऑक्सीजन का सबसे पहले हमारे को मालूम होना पड़ेगा मॉलिकुलर वेट कितना है, मॉलिकुलर मास कितना है। तो मॉलिकुलर मास कैसे निकलेगा, ऑक्सीजन के यहाँ 2 molecules हैं, तो O प्लस O, ठीक है। एक ऑक्सीजन का वेट होता है 16, दूसरे ऑक्सीजन का भी होता है 16, ये दोनों का मिलके हो गया 32, इसका हो गया 32 जो है, तो डाल्टन क्या हो गया, 32 डाल्टन इसका मॉलिकुलर मास हो गया। तो हम ऐसा लिखेंगे मॉलिकुलर मास ऑफ ऑक्सीजन इज़
ठीक है। फिर यहाँ लिखेंगे नंबर ऑफ मोल्स गिवन ओ टू इज इक्वल्स टू नंबर मास ऑफ ऑक्सीजन इन ग्राम्स, कितना मास बोला था मैंने यहाँ पे 32। मॉलिकुलर मास ऑफ ऑक्सीजन इज, यहाँ पे क्या मैंने बताया मॉलिकुलर मास क्या है 32, तो 32 करें तो हम इसका आंसर क्या है इज इक्वल्स टू 1। तो n इज इक्वल्स टू यहाँ पे 1.5 नहीं आएगा, यहाँ पर आ जाएगा 1। तो 1 मोल ऑफ ऑक्सीजन इज इक्वल्स टू दिस मच ऑफ मॉलिक्यूल्स, कितने 6.022 × 10⁻²³। ऐसे सॉल्व करते हैं ये एग्जांपल्स। अगर कोई डाउट रहता है तो हमारे डाउट सेशन में इंशाल्लाह अपन उसको कवर करने की कोशिश करेंगे, और इसके साथ ये लेसन कंप्लीट होता है। अस्सलामुअलैकुम।